नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मोटो कार इन्फॉर्मेशन में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आइए हम एक छोटी सी एक वीडियो बनाते हैं, वो दिखाते हैं आपको। देखो ये बोनट में ये गैप होता है, कट कट की आवाज़ आती है। तो दोस्तों ये सॉर्ट आउट करने के लिए हमें करना क्या होगा, सिंपली यहाँ से हमें ये ओपन करना है। ओपन करने के बाद में, और दोस्तों सिंपल है, कुछ नहीं करना है हमें। ये जो रबड़ लगी होती हैं, बस इन रबड़ की दो चूड़ियाँ हमें उतारनी है वापस। ये दो चूड़ियाँ वापस उतारने के बाद में ऐसी ये इधर की दो चूड़ियाँ वापस उतारनी है हमें, और सिंपली हमें बंद कर देना है। ये देखे दोस्तों, ये चीज़ ख़त्म होगी। थैंक यू।